खांसी के लिए अदरक का जूस ले लें 1 टीस्पून, कलौंजी का तेल ले लें 1 टीस्पून और इसी तरीके से आजकल और दूसरा जो है वो तीसरा जो है वो शहद ले लें। ये 3 चीज़ें सुबह नहार मुँह आप इस्तेमाल करें, आप ये देखिए आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अच्छा एक और नुस्ख़ा मैं आपको बताता हूँ आपके लिए, जिससे आपका बलगम भी कंट्रोल होगा, आप खाँसी भी आपकी कंट्रोल होगी। मुलट्ठी का पाउडर ले लें, मुलट्ठी मिल जाती है, मुलट्ठी का पाउडर भी हमारा यहाँ से मिल जाता है। मुलट्ठी का पाउडर ले लें तकरीबन आप 1 टेबल स्पून और 2 टेबल स्पून आप उसमें शहद डाल दें और उसमें तकरीबन ½ टी स्पून उसमें ब्लैक पेपर भी डाल दें। इसको मिक्स कर लें, जब भी आपको खाँसी है उससे पहले थोड़ा-सा इसको चाट लें, उसके बाद चाट लें, तो इससे इंशाअल्लाह वज़ आपको काफ़ी फ़ायदा होगा।